क्या आप जानते हैं खांसी का सिर्फ बच्चों की मौत की वजह बन गया। देश भर में कई बच्चों की जान चली गई कोल्ड ड्रिंक कफ सिरप पीने की वजह से और अकेले मध्य प्रदेश में 11 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है। जांच में सामने आया कि इस सिरप में 48.6% डाइइथाइलीन ग्लाइकोल पाया गया, जबकि होना चाहिए था सिर्फ 0.1%। इस खतरनाक सिरप को लिखने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी गिरफ्तार हो चुके हैं। सोचिए, मासूम बच्चे जिन्हें सिर्फ खांसी जुकाम था और कुछ ही दिनों बाद किडनी इन्फेक्शन से उनकी जान चली गई। आपके हिसाब से ऐसी लापरवाही करने वाले को क्या सजा मिलनी चाहिए, जेल या फिर मौत की सजा? ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।